मैं दोस्त बहुतों का हूँ, पर खास दोस्त किसी का नहीं हूँ। मुझसे बात होती है सबकी, पर मुझे कोई हर बात बता दे मैं किसी के उतना करीब नहीं हूँ। मुझे लोग बीच बात में ही छोड़ के चले जाते हैं, क्योंकि मुझसे बेहतर हमेशा कोई होता ही है उनके पास। जब मुझ में और किसी और में चुनने की बात आती है, मैं हमेशा हार जाता हूँ। मेरी कोई करता ही नहीं है बात। और ऐसा नहीं है कि मैं उदास रहता हूँ, मैं खुश हूँ, पर अकेले में थोड़ा शांत हो जाता हूँ। लगता है कि एक दोस्त बनाना भी इतना कठिन काम है मेरे लिए। करीब आ जाते हैं लोग, फिर बोलते हैं मैं तो ऐਵੇਂ ही था उनके लिए। दूसरों की खुशी में मैं खुश हो जाता हूँ, मेरी खुशी की किसी को भनक ही नहीं। मैं बात करता हूँ तो बात हो जाती है, आगे से किसी को पहल करनी ही नहीं। इतना भी बुरा थोड़ी ना हूँ मैं, पर शायद सब